आते हैं। क्या नाम है? काला भूत। ये है काला भूत। इसको बच्चे ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। अब आज इसको सर्च करते हैं कि देखो क्या है इसमें। आप लोग देखते रहना लाइव में, वीडियो में बने रहना और मैं दिखाता हूँ ये क्या चीज़ है। ये इसमें क्या है? क्ले। हाँ? क्ले है, क्ले। क्ले है? चलो इसको फाड़ के दिखाता हूँ। इसके क्ले है। क्ले क्या होता है बताओ? क्या क्ले क्ले होता है? देख लो, ऐसे दिखाता हूँ। अच्छा ये क्या है? ये क्ले है। हाँ। ये क्ले होते, ये होता क्या है देख लो दोस्तों। ये क्ले हो, देखो ये क्ले होता है। और दोस्तों इसको अभी देखता हूँ क्या है। ये काला भूत है। देखो क्या लिखा है? काला भूत। काला भूत है। चलो अब इसको काला भूत को हम काटते हैं। इसी के अंदर क्या है? 5 रुपया का चीज़ मिलता है। कितना होता है दोस्तों? नीचे करके दिखाओ। ये काला भूत में निकला है। क्या निकला है? ये देखो, ये देखो दोस्तों। ये जो कोई कैप्सूल होता है ना, जो उसमें पानी में डालने के बाद कई ऐसे हो जाते हैं। इसे पानी में डालने के बाद देखें क्या होता है। इसको कुछ होता भी है कि ऐसे ही टाइम पास। चलो पानी में डालने के बाद तो कुछ नहीं होता है, ठीक है। अब इसको दूसरी तरफ से सर्च करते हैं। आओ लेके चलते हैं। आ जाओ, माचिस लेके आओ। माचिस लेके आओ। इधर माचिस लेके आओ। माचिस गाँव में भी। अब इसको जलाते हैं। सुनो, वीडियो में बने रहो। एक मैं जला के दिखाता हूँ कि है क्या चीज़। ये बच्चे लोग ज़्यादा खाते हैं, बार बार बीमार पड़ते हैं। अब देखते हैं। देख लो दोस्त, ये है चिज्जी। ये देखो कैसे जलता है। यही तुम लोग खाते हो। ऊपर दिखाओ दोस्तों। देखो यही बच्चे चीज़ खाते हैं। इसको जलाने के बाद देखो कैसे जलता है। अभी दिखाते हैं। पानी में डाला था, देखो कैसे हुआ है। जूम करके दिखाना। अभी इधर साइड करके दिखाना। इधर देखो, ये देखो अभी मैं पानी में यही चीज़ कृषि चरण चीज दिखाओ एक बार। दिखाओ एक बार। ये देखो यही चीज़ है। देखो ऐसे कैसे हो गया है। देखो ये क्या है, देख रहे हो? ये देखो पूरा गल के कैसा लग रहा है। कचरी बन गई है ना। और यही चीज़ करारे में खाते हैं लोग, नुकसान करता है। खांसी आती है। ऐसा लगता है जैसे कितना दिन पुराना पड़ा हुआ है। देख रहे हो? देख लो ऐसे कितना दिन का पुराना पड़ा हुआ है। यही चीज़ खाते हैं लोग बच्चे, और यही खा के बीमार पड़ते हैं, ठीक है। तो अपने बच्चों को बिल्कुल ध्यान रखें। ये सब नहीं देना चाहिए, ठीक है। अरे इधर दिखा रहे पगला। अपने बच्चों को ध्यान रखें। ये चीज़ बिल्कुल ना दें। बिस्कुट दे दें और चलेगा, लेकिन ये जो टार्जन, कृषि, ये जो काला जादू, काला भूत, ये सब बिल्कुल ना दें, ठीक है। तो मिलेंगे अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए राधे राधे।